अस्सलाम वालेकुम। सब कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। देसी फूड के साथ हाजिर हुई हूँ। आज हम बनाएंगे वाइट हांडी। वाइट हांडी के लिए जो चीज़ें चाहिए, हमें चिकन चाहिए बोनलेस, उसके क्यूब्स करवा लीजिएगा या खुद कर लीजिएगा। चाहिए प्याज, लहसुन और अदरक और हरी मिर्च। इससे ज़्यादा हमें कोई चीज़ें नहीं चाहिए। एक मैंने मिट्टी की हांडी ली है। मुझे मिट्टी की हांडी बहुत पसंद है। इसमें खाना बहुत मज़े का बनता है। इसके अंदर मैंने ऑयल डाल दिया था। ऑयल डाल के रख दिया गर्म करने होने के लिए। साथ मैंने एक क्रीम का डिब्बा ले लिया। क्रीम आपको जितनी पसंद है आपने उतनी डालनी है। इसमें चिकन मैंने ऑयल के अंदर डाल दिया ताकि इसको ज़रा अच्छे से भूनूं। जब तक हमने भूनना तब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। इसको भूनते जाएंगे। साथ साथ हमने जो अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची है ना, उसका पेस्ट हम अलहदा से बनाएंगे। प्याज को हम अलहदा से चॉप करेंगे। ये इसका पेस्ट मैंने बना लिया। इसको मैं साथ ही चिकन के साथ ऐड कर दूंगी ताकि अच्छे से भून जाए। हाँ जी जी, साथ साथ हम भूनते जाएंगे। साथ साथ हम इसको बाकी चीज़ों को भी साथ साथ तैयार करते जाएंगे। इसके में स्पाइसेस कोई ज़्यादा नहीं डालते हैं। कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनने में और बहुत मज़े की बनती है, बहुत यमी बनती है। घर की वाइट हांडी इतनी मज़े की बनती है अगर आपने दिल से बनाई हो तो। अब हमने प्याज को भी चॉप कर लेना। प्याज आप चॉपर में चॉप कर लें, ग्राइंडर में कर लें, जिसमें आपका दिल करता है उसमें आप चॉप कर लें। चॉप करने का मकसद है कि वाइट हांडी में मसाला खड़ा अच्छा नहीं लगता, इसलिए हमने सब चीज़ें चॉप करके डालनी है। अब साथ साथ हम इसको भूनेंगे थोड़ी देर, जितनी देर भूनेंगे ताकि इसका जो पानी है ना प्याज का, वो खुश्क हो जाए। और थोड़ा सा ये जो प्याज का था, आप थोड़ा सा पानी इसके अंदर ऐड कर दें। चिकन तो बोनलेस वैसे ही जल्दी जल्दी से ही हो जाता है रेडी। इसको इतना टाइम नहीं लगता। ये हम इसके ऊपर थोड़ा सा कवर कर देंगे, कवर करके रखेंगे। तब तक हम स्पाइसेस रेडी करते हैं। हमने इसके अंदर स्पाइसेस क्या क्या डालने हैं। इसके अंदर स्पाइसेस है पिसा हुआ सूखा धनिया, काली मिर्च है, नमक, थोड़ी सी अजवाइन मैंने डाली थी, थोड़ी सी मैंने हल्दी और दरा मिर्च और नमक। इसके अलावा मैंने कोई चीज़ नहीं डाली। और मैंने क्रीम ली है और दही लिया है। अब पहले मैंने इसके अंदर दही डाला। दही के साथ इसको अच्छे से भून लेंगे ताकि इसकी जो स्मेल वगैरह होती है वो ख़त्म हो जाए। साथ ही हम इसके अंदर स्पाइसेस ऐड कर देंगे ताकि ये सारे स्पाइसेस और दही दोनों चीज़ें चीज़ें अच्छी से मिक्स हो जाएं। जब से अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो बड़ी वो खुशबू आना लग जाएगी, तो फिर आपने इसके अंदर क्रीम ऐड करनी है। अब इसको भूनें, थोड़ा सा भून के कवर कर दें। उसके बाद आप इसके अंदर क्रीम ऐड कीजिएगा। क्रीम उतनी ऐड कीजिएगा जितनी आपको पसंद है। और इसको बनाने का इतना आसान तरीका है। और मिट्टी की हांडी में तो वैसे ही इतनी लज्जत आती है ना, बहुत मज़े की। मुझे क्रीम जितनी पसंद थी मैंने उतनी ले ली थी। आपको भी जितनी पसंद है आपने भी उतनी लेनी है। अब इसको मैंने अच्छे से अभी मैंने ऑयल इसमें बहुत कम डाला है। ऑयल बहुत थोड़ा सा डाला है। अब मैंने दोबारा ऑयल डाला है ताकि वो ज़रा अच्छा सा उसका टेस्ट आए। अब इसको हम थोड़ा सा कवर करके रखेंगे। बहुत यमी बनी थी, इतनी यमी बनी थी कि सबको बहुत पसंद आई थी। आप भी बनाइएगा, इसी तरीके से बनाइएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। 5-10 मिनट के लिए हम इसको कवर करेंगे ताकि जो ऑयल है वो ऊपर आ जाए और बहुत यम्मी सा बन जाए। अब हम इसको ना डिश आउट करेंगे। जब तक ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत मज़े की बनी है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। डिश आउट करने के लिए ये देखें बहुत मज़े की बनी है, बाज़ार से भी ज़्यादा मज़े की बनी है। इसके ऊपर गार्निश करने के लिए आपने हरी मिर्चों को कट लगाना है और हरी मिर्चें डालनी है। और साथ साथ आपने थोड़ा सा हरा धनिया डालना, थोड़ा सा आपने गर्म मसाला ऐड कर देना है इसके ऊपर। और इसको सर्व करें और ख़ुद भी खाएं, मेहमानों को भी खिलाएं। बहुत मज़े की। जल्दी से मेरे पेज पे जाना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना और मुझे दुआओं में याद रखना। और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें ताकि मैं आपके लिए नई नई रेसिपियाँ लेके आऊँ।